iPhone 6 और iPhone 6s दोनों डिवाइसेस आए थे जिनमें रीस्टार्ट, हैंगिंग, स्टोरेज डिटेक्ट ना होना और डेड इशू जैसी प्रॉब्लम्स आ रही थी। कई जगह डायग्नोसिस के बाद डिवाइसेस को नॉट रिपेयरेबल तक बताया गया था, लेकिन हमारी एडवांस टेक्निकल चेकिंग में पता चला कि दोनों फोन्स की हार्ड डिस्क यानी NAND और कुछ इंपॉर्टेंट आईसी सेक्शंस फॉल्टी थे। इसके बाद हमारी टीम ने प्रोफेशनल लेवल पर हार्ड डिस्क एक्सचेंज, रिक्वायर्ड आईसी एक्सचेंज, सीपीयू पेयरिंग एंड प्रोग्रामिंग, एडवांस्ड माइक्रो सोल्डरिंग वर्क जैसे प्रोसेसेस के जरिए दोनों डिवाइसेस को सक्सेसफुली रिपेयर कर दिया। रिपेयर के बाद दोनों आईफोन्स पूरी तरह स्मूथ, स्टेबल और प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में आ गए। 100% एडवांस्ड चिप लेवल रिपेयर, 100% प्रोफेशनल टूल्स एंड प्रिसिजन वर्क, 100% ट्रस्टेड सर्विस एंड क्वालिटी रिजल्ट। वीडियो में